आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड्स आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप। इस प्रकार की आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप की पैकिंग होती है जैसे कि आप देख पा रहे हैं। फ्रेंड्स इसकी एमआरपी 77 रुपये के लगभग है। 60 ml की इसकी पैकिंग होती है। मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड द्वारा तैयार किया गया यह बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट है। जान लेते हैं फ्रेंड्स इस सिरप की प्रमुख कंटेंट के बारे में, इसके प्रमुख फार्मूले के बारे में। तो इसमें फिनाइलएफ्रिन 5 mg में, क्लोरफिनारिमिन 2 mg में, डेक्स्ट्रोमेथार्फन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg में पर 5 ml में अवेलेबल होता है। आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप सामान्य सर्दी और खांसी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली सिरप है। यह खांसी और सामान्य सर्दी के लक्षणों जैसे कि बहती नाक, बंद नाक, छींकने, आंखों से पानी आना और कंजंशन या घुटन से तुरंत राहत प्रदान करता है। सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है, इससे परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है और यह जुकाम, फ्लू, एलर्जी और गले के इरिटेंट के कारण हो सकता है। आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप शुगर फ्री सूखी खांसी को ठीक करता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे कि आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। यह दवा त्वरित राहत प्रदान करती है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। जुकाम का इलाज। आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप शुगर फ्री सामान्य सर्दी के से जुड़े लक्षणों जैसे बंद नाक, बहती नाक, आंखों से पानी आना, छींक आना, कंजंशन या जकड़न से प्रभावी रूप से राहत प्रदान करता है। यह गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। यह रक्त वाहिकाओं को भी सिकोड़ता है और तेजी से राहत देता है, जो कई घंटों तक बना रहता है। इन क्रियाओं से सांस लेना आसान हो जाता है। आस्थाकाइंड डीएक्स शुगर फ्री सिरप आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर ही काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसके डोजेस के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड्स, इसको कैसे और कब लेना चाहिए। तो 3 साल से ऊपर के बच्चे तथा बड़े इसे ले सकते हैं। बड़े 7.5 ml अर्थात एक एक ढक्कन दिन में 3 बार भोजन के बाद, तथा बच्चों को अकॉर्डिंग टू वेट इसकी मात्रा कम ज़्यादा करके दी जा सकती है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू।